हाँ तो माँ जी, खांसी गले में ही होती है, कोई घुटनों में थोड़ी होती है। थोड़ा मेरे गले के लिए कुछ बना दोगी? हाँ, अभी लाती हूँ माँ जी। लो माँ जी, आपके गले के लिए काढ़ा। थैंक यू बहू। माँ जी, थैंक यू से काम नहीं चलेगा, तो बता ना बहू क्या करूँ? मैंने आपके गले के लिए काढ़ा बनाया, तो आप मेरे गले के लिए कुछ बनवा दो।